वो तरह पानी बेकार हो लो काम चला तो हम चला गए पानी बेकार है वो हां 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 पानी नहीं दरवाजा किया गाड़ी वाले पे लगे तो कर ले ना ना गाड़ी तक अब ये बैंड हो जाए चक्कर में ये यहां पे गुंडार बाद में आप हम चलिए तो आप ना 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 इसकी बनाए वाटर पंप की। अच्छा पानी उठाएंगे हाँ सही है तो ये पानी भर के हां भर के दीजिए को वहां पर पानी डाल दीजिए काट भर जाएंगे बोल दिया ना देखो यहां पे ना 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 कोई इससे पानी देता अरे अब कितना डाला यार बहुत लग जाएगा लगा किसी बंद करानी देखो सूर्य ने पहुंचा दिया बढ़िया अला पानी डाल मैं बढ़िया है परिजन बाबे तुम यहां तो कौन जाओ लगन यहां से परिजन बांध लेना सही है लगा आता हेलो ले ये तो मोटे पास आ दिए मैं तो इंतजाम अपना भाई भैया हला यार बांध डाल दो जोड़ ना लेना कौन बांध के जोड़ ज्यादा लगानी आता है हां वो गंडा कोदा कि ना कोदाई तो एक दादी वहां से साढ़े को बंदे बैठ जाए आगे बंदे कल चला था वहां पे ला चलो करा दो ना तो ला सकते यार मैं रात में ना ठीक है गंगा सिंह को बता बात है चल कर यार नहीं चला जाता दिया के दिया मैं ना हूं कौन नहीं पड़ा दुकान दान करो दुकान पर गया दुकान दान भरवा बोलते हैं nó không thoại thôi chứ lắp cho nó thẳng lắm कमेंट तो ना कम कर दे यार क्योंकि यहाँ पर ना ये हमारे साधन चौमासे वगैरह में सब बिगड़ जाते हैं इसमें ना लकड़ी उठा लेते साथ के साथ ही आलू का बिक्री जावे
थोड़ा लंबे का आगे अल्लाह ऐसा आगे जाके ना बढ़ती है ना भाई समझ ना लगा ये गरीब है ना आगे आगे खींच तो थोड़ा आगे। ये अंदर मार दो बना ये अंदर बना मार दो